अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद ज़ुबैर और आप देख रहे हैं ज़ुबैर बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको इंजन का जो है शोर ख़त्म करने का तरीका बताएंगे, वो भी सिर्फ 60 रुपये में। दोस्तों, इस बाइक में ज़्यादा कोई मसला नहीं था। इस बाइक में जो मसला था दोस्तों, इसकी जो है टैपेड स्क्रू वो ख़राब हो चुके थे, जिसकी वजह से दोस्तों ये बाइक इंजन में बहुत ज़्यादा शोर पैदा करी थी। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं दोस्तों, ये होते हैं टैपेड स्क्रू। जब इनके आगे से मुंह ख़राब हो जाते तो फिर हम टैपेड टाइट कराएं, चाहे यानी कि जो मर्ज़ी कर लें, हमारी बाइक जैसे ही थोड़ी सी गर्म होगी उसके बाद हमारी बाइक से इंजन से जो है शोर आना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों, इसी तरह हम इसका नीचे वाला टैपेड भी खोलेंगे, इसका स्क्रू, और इसको भी हम चेक करेंगे। दोस्तों, ये दोनों स्क्रू हम इसके जो है न्यू लगाएंगे, ताकि जो हमारी बाइक का जो इंजन का शोर वो ख़त्म हो जाए। तो दोस्तों, आप तरीका देख ले। दोस्तों, इसके अलावा दोस्तों मैं आपको टैपेड सेट करने का तरीका भी बताऊंगा, हम कौन सी गेज इसके टैपेड में इस्तेमाल करेंगे। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कुछ ये है इस टैपेड सेटिंग की, यानी कि टैपेड स्क्रू की कंडीशन। तो दोस्तों, जो हम इसके अंदर टैपेड स्क्रू यूज़ करेंगे वो है क्रोन लिफान कंपनी के। ये मार्केट से बआसानी आपको 50 से 60 रुपए के मिल जाएंगे। तो दोस्तों, ये देखने में तो ये छोटे से स्क्रू हैं, लेकिन अगर आप इनका यानी कि साउंड सुने तो आप पहले वीडियो में सुन चुके हैं कि हमारी बाइक कितना ज़्यादा इंजन से शोर पैदा कर रही थी। दोस्तों, इस भाई ने काफ़ी दफ़ा इसके टैपेड सेट कराए, लेकिन इनके जो है टैपेड की आवाज़ ख़त्म नहीं हो रही। तो मैंने चेक किया तो दोस्तों, इसके टैपेड स्क्रू ख़राब थे। तो मैंने सोचा क्यों ना आप दोस्तों से भी वीडियो शेयर की जाए, ताकि आपकी भी रहनुमाई हो जाए। तो दोस्तों, ये दोनों टैपेड स्क्रू हम लगाएंगे, उसके बाद दोस्तों हम इसकी टैपेड जो है टैपेड गेज से सेट करेंगे। दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब भी आप टैपेड सेट किया करें तो टैपेड गेज से ही टैपेड सेट किया करें। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये सेटिंग हम कर रहे हैं टैपेड की। तो दोस्तों, अब हम इसके टैपेड गेज की मदद से इसके टैपेड सेट करेंगे। दोस्तों, 2012 के बाद के जो मॉडल है उनमें दोस्तों टैपेड गेज जो है वो 0.08 की गेज होती है। मैं पहले भी टैपेड सेटिंग के मुतालिक वीडियो अपलोड कर चुका हूँ यूट्यूब पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, विज़िट आपने ज़रूर करना है। तो दोस्तों, कुछ इस तरीके से आपने गेज अंदर रख के ऊपर से टैपेड सेट करने, ताकि जो हमारे हैं टैपेड गेज की हिसाब से सेट हो, हमारी बाइक जो है चले भी स्मूथ और हमारी बाइक का साउंड भी यानी कि ख़राब ना हो। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, कुछ इस तरीके से हम सेट करेंगे। इसी तरह दोस्तों हम दूसरा टैपेड भी सेट करेंगे। तो ये दोस्तों, अब हम ऊपर वाला टैबलेट सेट करेंगे, वो भी गेज की मदद से। दोस्तों ये आपको एंड में हम बाइक का रिजल्ट भी दिखाएंगे कि हमारा टैबलेट सेटिंग लगाने के बाद हमारी बाइक का साउंड कितना ही स्मूथली हो चुका है, और हमारा जो है शोर सिर्फ इंजन का 60 रुपये में ख़त्म हो चुका है। दोस्तों, आप इस मसले के लिए किसी के पास भी जाएंगे तो वो आपका यानी कि काफ़ी ज़्यादा खर्चा करा देगा, और फिर भी बाइक का साउंड थोड़े दिनों के बाद फिर से दोबारा वही कंडीशन में आ जाएगा, क्योंकि इसकी जो है टैपेड सेटिंग ख़राब थी दोस्तों। उसकी वजह से दोस्तों, जब भी थोड़ी सी बाइक चलती थी, उस चलने के बाद हमारे जो है टैपेड फिर से यानी कि आगे से उनका मुंह जो टैपेड स्क्रू है उनका ख़राब हो जाता था। उसकी वजह से दोस्तों हमारी बाइक दोबारा से यानी कि फिर आवाज़ करना शुरू कर देते थे इसके टैपेड। तो दोस्तों, उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि मुस्तकबिल में जो भी वीडियो आए वो आपको मिल सके। तो दोस्तों, ये आप देख सकते हैं, अब हम आपको दिखाएंगे बाइक का फाइनल रिज़ल्ट।